हेलो दोस्तों, आज हम लेके आए हैं हिंदी डिक्टेशन 40 शब्द प्रति मिनट, जो कि स्टार्ट होता है अब। 73वें व 74वें संविधान संशोधन के उपरांत स्थानीय स्तर पर शासन प्रशासन के साथ साथ योजना निरूपण के अधिकार भी प्रदत्त किए गए हैं। संशोधित प्रावधानों के अंतर्गत संविधान के अनुच्छेद 243 यज्ञ द्वारा प्रत्येक जिले में जिला योजना समिति गठित करने का प्रावधान किया गया है। अतः मध्य प्रदेश के प्रत्येक जिले में पंचायतों और नगर पालिकाओं द्वारा तैयार की गई योजनाओं को समेकित करने के लिए और संपूर्ण जिले के लिए एक विकास योजना प्रारूप तैयार करने के लिए जिला स्तर पर योजना समिति गठित की गई है। इस समिति को स्थानीय आवश्यकताओं तथा उद्देश्यों को अभिनिर्धारित करने तथा जिला स्तर पर प्राकृतिक तथा मानव संसाधनों से संबंधित जानकारियों को एकत्रित करने तथा उनकी रूपरेखा तैयार करने जैसे कार्य सौंपे गए हैं। 1 अप्रैल 1999 से तत्कालीन दिग्विजय सिंह सरकार के कार्यकाल में जिला योजना समिति अधिनियम 1995 में संशोधन कर धारा 7 का जोड़ी गई और उसे अधिक शक्ति संपन्न बनाकर जिला सरकार के रूप में प्रचारित किया गया था। जिला सरकार के लागू हो जाने के बाद मंत्रालयों और सचिवालय के जिला स्तरीय अधिकार जिला प्रतिनिधियों को दे दिए गए थे, फलस्वरूप ऐसे कार्यों का निराकरण जिला स्तर पर ही हो जाता था, जो इसके पूर्व
संभागीय सचिवालय में लंबित पड़े रहते थे। नेक्स्ट पैरा। परंतु प्रदेश में सत्ता परिवर्तन के बाद सुश्री उमा भारती के मुख्यमंत्रित्व काल में जिला सरकार समाप्त कर दी गई है। इस हेतु धारा 7 को विलोपित कर दिया गया है, जो वर्ष 1999 में जोड़ी गई थी। नवीन व्यवस्था के तहत मध्य प्रदेश जिला योजना समिति संशोधन अधिनियम 2004 मध्य प्रदेश असाधारण राजपत्र में दिनांक 16/3/2004 को प्रकाशित किया गया। इस संशोधित अधिनियम में धारा 3(1) में संशोधन द्वारा धारा 7 का विलोपन एवं धारा 4(1) के अंतर्गत अनुसूची में संशोधित किया गया है। अन्य प्रावधान पूर्ववत वर्तमान हैं। मध्य प्रदेश विधानसभा द्वारा संशोधित एवं पारित विधेयक 24 मार्च 1999 के प्रावधानों के अनुसार जिला योजना समिति के सदस्यों की संख्या निर्धारित कर दी गई है। न्यूनतम 15 एवं अधिकतम 25 सदस्य 3 प्रकार के होंगे, यथा निर्वाचित, मनोनीत एवं विशेष आमंत्रित सदस्यों में से 80% सदस्यगण जिला पंचायत एवं जिले की नगर पालिकाओं के निर्वाचित सदस्यों द्वारा निर्वाचित होंगे। इन दोनों प्रकार के निकायों द्वारा निर्वाचित सदस्यों की संख्या का अनुपात संबंधित जिले की ग्रामीण एवं शहरी जनसंख्या के अनुपात में होगा। शेष 20% सदस्यों के मनोनयन का प्रावधान है, जिनमें जिला पंचायत के अध्यक्ष राज्य सरकार द्वारा मनोनीत 1 या 2 सदस्य संख्या
20 होने पर 1 एवं 25 होने पर 2 राज्य सरकार के प्रभारी मंत्री एवं जिला कलेक्टर शामिल होंगे। जिले के सांसद व विधायक जिला योजना समिति के विशेष स्थायी आमंत्रित सदस्य होंगे। स्थायी आमंत्रितों के मंत्री या सांसद होने की स्थिति में इन्हें अपने स्थान पर एक प्रतिनिधि तो दोस्तों, यदि आपको मेरा चैनल पसंद आया है तो इसे शेयर, कमेंट और लाइक आप ज़रूर करिए और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें, जिससे आपको हमारी न्यू नोटिफिकेशंस लगातार मिलते रहेंगे।